बहुत सारे लोग हमसे कहते हैं कि उबासी उबासी क्यों आती है? करेक्ट? मैंने एक छोटा जो हमारा हम लोगों का व्हाट्सएप चैनल है, तो मैं उसमें अपने एक्सपीरियंसेस लिख देता हूँ, हाँ? ज़्यादातर लोग पूजा करते समय और कोई ध्यान करते समय, मैक्सिमम लोग तो सत्संग सुनते समय या जो ऊब रहे होते हैं उनके समय है। तो सत्संग सुनना, पूजा सुनना या कोई भजन या कुछ ऐसे करते समय ज्यादातर उबासी आती। वो क्यों? उबासी का मतलब है कुछ ऐसी चीज, ऐसा बोझ हमारे मन से निकल रहा है, छूट रहा है। अब मस्तिष्क को रिलीज का अनुभव हो रहा है, रिलैक्सेशन का अनुभव हो रहा है, रेस्टिंग का अनुभव हो रहा है। तो ध्यान दो, हो सकता है मैं गलत हूं, मेडिकली, साइंटिफिकली, साइंस के थ्रू, पर ये लॉजिकली और अनुभव के आधार पर देखोगे तो मैं बिल्कुल करेक्ट निकलूंगा और उसको अपनी लाइफ में अनुभव कर लेगा। तो यदि हम कोई चीज भार है उसको रिलीज कर रहे हैं, स्ट्रेस है उसको रिलीज कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि कोई चीज खाली कर रहे हैं। खाली करते समय आप ज्यादा, जब चीजें खाली होंगी तो ज्यादा चीजें भरोगे, दूसरी चीज, और दूसरी चीज क्या भरोगे? सांस भरोगे। पानी भर सकते हो, खाना भर सकते हो, यही तो है। या तो खाना खाओगे, या तो पानी पियोगे, या तो ज्यादा सांस भरोगे। ज्यादातर मेंटल स्ट्रेस के पीरियड में, मेंटल स्ट्रेस जब रिलीज होने लगता है, मेंटल स्ट्रेस जब रिलीज होने लगता है, तो चूंकि मेंटल स्ट्रेस के समय आदमी की ऑक्सीजन लेवल कम होती है या ऑक्सीजन छोटी हो जाती है, ब्रीदिंग का रेशियो फास्ट हो जाता है और ब्रीदिंग का एब्जॉर्प्शन लेसर, ब्रीदिंग का स्पीड फास्टर हो जाता है और ब्रीदिंग का या ऑक्सीजन की एब्जॉर्प्शन स्लो हो जाती है। क्यों? क्योंकि ब्रीदिंग बहुत तेज चल रही है। तेज चलने पर एब्जॉर्प्शन का समय नहीं है बॉडी के पास। कोई एक चूहा बहुत तेज भाग रहा, अब तेज भाग रहा है तो आप तेजी से देखोगे उसे, आपकी आंख, आपका माइंड भी उसी तरह तेज भागेगा। लेकिन कोई भी जीव बहुत धीरे धीरे जा रहा है, अब आपके पास देखने का समय है, आप स्टिल हैं, क्योंकि वो सामने की चीज बहुत धीरे धीरे जा रही है, तो आप में स्टिलनेस की फीलिंग है। अब बॉडी के अंदर यदि सांस बहुत तेजी से फास्ट चलने लगी तो सांस तो कम हो गई, सांस की एब्जॉर्प्शन कम हो गई। जैसे दौड़ते समय सांस की एब्जॉर्प्शन यदि कम हो जाएगी और धीरे धीरे यदि आप स्ट्रेस को रिलीज करने लगो, तो सांस ज्यादा लंबी गहरी लेगा वो व्यक्ति, और वो ज्यादा होल्ड भी करेगा। तो इसीलिए उबासी के समय गहरी सांस लेता है और वो होल्ड भी करता है, होल्ड करने का मन करता है। तो मेरे अनुसार उबासी का प्रमुख पर्पज है कि हमारे ब्रेन के अंदर, हमारे सेलुलर या माइक्रो लेवल पर कहीं न कहीं ऑक्सीजन की कमी होती है। इसीलिए ज्यादातर लोग उबासी के समय ज्यादा ब्रीथ करते हैं, ज्यादा गहरी सांस लेते हैं, अंगड़ाई लेने लगते हैं। कुछ लोग उस समय खाना खाने लगते हैं, कुछ लोग उस समय सो जाते हैं, कुछ लोग उस समय ड्रिंक करने लगते हैं, कुछ लोग उस समय कोल्ड ड्रिंक्स पीने लगते हैं, सॉफ्ट ड्रिंक्स पीने लगते हैं। पर मेरे अनुसार यदि हम ज्यादातर
गहरी सांस या कुछ प्राणायाम टाइप का कर लें, जो भी प्राणायाम, चाहे वो टर्टल ब्रीदिंग हो। टर्टल ब्रीदिंग वन ऑफ द बेस्ट मेरे एक्सपीरियंस में है। यदि उसको कर लेते हैं तो विश्वास मानो हमारे ब्रेन को मेजर फूड मिल जाएगा। मेजर फूड मीन्स कि ज्यादातर लोग, आप स्पीकर्स को देखो तो वो कहते हैं कि सबसे ज्यादा फैट होता है ब्रेन में, तो कहीं प्रोटीन होता है, तो कहीं कार्ब्स होता है, तो शुगर जल्दी एनर्जी देती है। लेकिन अगर माइक्रो लेवल की एनर्जी देखो तो ऑक्सीजन एंड स्पेस, वो चीज जिसमें ऑक्सीजन और स्पेस ज्यादा है, वो वस्तु में भी, वो भोजन में भी, वो भी ज्यादा एनर्जी देगा। तो इसीलिए मेरे अनुसार ऑक्सीजन और स्पेस को यदि उस पीरियड में बढ़ा दिया जाए तो बहुत लाभ हो जाएगा। और उबासी को कोई रोग मत समझो, ये बॉडी का ऑटोनोमस सिस्टम है। जब भी कमी होती है तो ज्यादातर ये अपने आप खींच लेता है, हाँ? तो हम कोशिश करें इस बॉडी को और प्रिपेयर करें कि ये सांस को जब चाहे खींच ले। सांस पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत नहीं, बॉडी के सिद्धांत को, बॉडी की प्रकृति को इतना बेहतर कर दें कि वो अपने आप सांस को लेता और छोड़ता रहे। जैसे कराटे के समय में जब आप सो रहे होते हो तो आपकी बॉडी सांस को नहीं ले पा रही। बॉडी में जो सांस की लाइन है, जो सांस की पाइप है, वहां कोई ना कोई व्यवधान है। बस उस व्यवधान पर काम करो। व्यवधान ठीक हो गया, अपने आप बॉडी सांस को जितनी लेनी है लेगा, जितनी रोकनी है आवश्यकता के अनुसार रोकेगा, एब्जॉर्ब करेगा और फिर छोड़ देगा। यहां तक कि जितने भी आप मल्टीविटामिन्स खा लो, जितनी भी मल्टीविटामिन्स खा लो, इस बॉडी में जितनी एब्जॉर्ब करने की जरूरत है उतना ही एब्जॉर्ब करेगा और सब के सब यूरिनल ट्रैक से बाहर निकाल के फेंक देगा या स्टूल के थ्रू फेंक देगा। कैसे भी हो वो रिलीज कर देगा, वो रख नहीं सकता। ये जरूर है कि यदि आप 10-20 साल 25 साल तक लेते रहे वो मल्टीविटामिन को, तो कोई बॉडी में रोग अवश्य पैदा होगा, किंतु आवश्यकता को देखो। ठीक है।